नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि जब आप अपनी एसर 180 480 12 टैबलेट के डायल पेज पर कोई भी नंबर डायल करते हो या किसी भी नंबर को लिखते हो तो आपको वहां पर एक साउंड सुनाई देता है। कुछ इस प्रकार से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप इस साउंड को बंद कैसे करोगे, इस साउंड को आप ऑफ कैसे करोगे। तो दोस्तों, इस आवाज को बंद करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी टैबलेट में डायल एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा। अब आपको यहाँ पर 3 डॉट दिखाई दे रहे होंगे, इन 3 डॉट पर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा। अब आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डायल पेड टून्स। तो दोस्तों, ये आपकी टैबलेट में ऑन होगा तो इसको आपको ऑफ कर देना है। तो दोस्तों, जैसे आप इसे ऑफ कर देंगे तो अब आप अपनी टैबलेट के डायल पेज पर कोई भी नंबर डायल करेंगे, किसी भी नंबर को लिखेंगे तो आपको वहाँ पर कोई भी साउंड सुनाई नहीं देगा। दोस्तों, अब मैं आपको अपनी टैबलेट के डायल पेज पर आपको एक नंबर डायल करके दिखा देता हूँ कि वहाँ पर अभी भी वो साउंड आ रहा है या फिर नहीं। तो दोस्तों, इसके लिए मैं यहाँ पर अपनी टैबलेट के डायल पेज पर आ जाता हूँ। तो दोस्तों, अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप भी अपनी टैबलेट के डायल पेज पर जब कोई भी नंबर डायल करते हो, किसी भी नंबर को लिखते हो तो जो साउंड आता है उसको आप ऑफ कर सकते हो, उसको आप बंद कर सकते हो। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब अवश्य कर लेना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।